Today we discuss wind, storm and cyclone. तो फर्स्टली व्हाट इज द एयर प्रेशर? एयर प्रेशर क्या होता है? जनरली मैं अगर प्रैक्टिकल की बात कहूँ तो आपने देखा है कि जो हवा चलती है हमारे एटमॉस्फेयर में, तो हमारी खिड़कियां हैं, दरवाजे हैं, वो हिलने लग जाते हैं और आवाज करने लग जाते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब क्या होता है कि एयर में कोई ना कोई फोर्स लगा रही है। ठीक है, जो हम हवा की डायरेक्शन में अपोजिट डायरेक्शन में चलते हैं तो हमें साइकिल चलाने में थोड़ी सी कठिनाई होती है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है? बहुत सारे एग्जांपल इसके द्वारा हम समझ सकते हैं। तो एयर भी कुछ ना कुछ प्रेशर लगाती है, फोर्स लगाती है। तो पर्टिकुलर एक यूनिट एरिया में जो एयर द्वारा लगाया गया फोर्स वही कहलाता है हमारा एयर प्रेशर। आगे हमारा विंड मूविंग एयर इज कॉल्ड द विंड। जो हमारी बहती हुई जो हवा होती है उसको हम बोलते हैं विंड। ठीक है, बट मतलब चलती कैसे है ये भी क्वेश्चन आता है हमारे साथ, कैसे चलती है? कुछ बच्चे हैं, है ना, तो वो कहते हैं बोले साहब सर जब पेड़ हिलते हैं तो हवा चलती है। अब पेड़ कैसे हिलते हैं? तो उसका रीजन है जब सन की रेस से, सन की किरणों से जब हमारा लैंड एरिया होता है वो हीटेड हो जाता है, जब गर्म हो जाता है तो उससे जो उठने वाली गर्म हवाएं होती हैं वो हल्की होती हैं तो ऊपर उठती हैं, और जो कूल एयर होती है वो उनकी जगह सरफेस उनकी जगह ले लेती है गर्म हवाओं की। ठीक है, तो इस तरह से गर्म हवा ऊपर, ठंडी हवा फिर उसकी उनकी जगह पर, तो इस तरह से सर्कुलेशन बन जाता है। सर्कुलेशन की वजह से ही हमारी जो विंड फ्लो होना शुरू हो जाती है। आगे हमारा विंड करंट। तो विंड करंट हमारे दो टाइप से होता है, अनइवन हीटिंग बिटवीन इक्वेटर एंड पोल्स, और भी हमारा लैंड अनइवन हीटिंग ऑफ लैंड एंड वाटर। मतलब जब हमारे इक्वेटर और पोल्स के टेंपरेचर में कुछ विभिन्नता हो, ठीक है, अंतर हो उसमें, और हमारे लैंड और वाटर बॉडीज हैं उनके टेंपरेचर में कुछ भिन्नता होती है, तब वहां पर हमारे विंड करंट जनरेट होते हैं। जैसे कि इसमें देखा है ये हमारा इक्वेटर होती है, जब सन की किरणें सबसे ज्यादा इक्वेटर पड़ती हैं तो यहाँ से जो उठने वाली जो होती हैं वो वार्म एयर होती है, और वार्म एयर हल्की होती है तो ऊपर उठती हैं। जबकि पोल्स पर क्या होता है, वहां पर टेंपरेचर कम होता है, कम की वजह से वहां पर जो एयर पाई जाती है वो कूल एयर होती है, और कूल एयर भारी होती है तो वो नीचे की तरफ गर्म और ऊपर की तरफ ऐसे ही सर्कुलेशन तैयार हो जाता है, और वहां पर जो विंड करंट होती है वो जनरेट हो जाती है। लैंड एंड वाटर पर कैसे होता है अनइवन हीटिंग? तो जो सन की किरणों से क्या होता है, लैंड होता है वो हमारा जल्दी हीटेड हो जाता है। ठीक है, क्योंकि वाटर होता है वो पुअर कंडक्टर होता है हीट का। ठीक है, तो उसमें धीरे धीरे पानी गर्म होता है, तो जो लैंड पर जो गर्म हवाएं होती हैं ऊपर उठती हैं, और जो हमारे ओशियन वाटर बॉडीज हैं वहां पर जो उठने वाली हवा जो कूल एयर होती है वो उनकी जगह ले लेती है। तो इस तरह से वहां पर भी सर्कुलेशन तैयार हो जाता है लैंड और वाटर बॉडीज में, तो वहां पे भी विंड करंट जनरेट होता है, और उसी विंड करंट की वजह से ही हमारी हवाएं चलती हैं। आगे है हमारा स्टॉर्म। स्टॉर्म मींस होता है तूफान। तो उसको 3 कैटेगरीज में कैटेगराइज किया गया है। फर्स्ट हमारा थंडरस्टॉर्म, सेकंड टॉर्नेडो एंड थर्ड साइक्लोन। तो थंडरस्टॉर्म में क्या होता है, जब तेज हवा चलती है विद साउंड के साथ, बहुत कड़कड़ाहट की आवाज आती है और बिजली कड़कती है, लाइटनिंग होती है, तो उसको स्टॉर्म को हम बोलते हैं थंडरस्टॉर्म। टॉर्नेडो वाला ये भी विंड करंट से जनरेट होता है, लो प्रेशर और जो क्या कहते हैं वार्म एयर और कूल एयर की वजह से, है ना। तो इसका जो शेप होती है वो फनल की तरह से होती है। ठीक है, तो आगे है हमारा स्ट्रॉन्ग थर्ड टाइप साइक्लोन। साइक्लोन क्या होता है कि हमारे वाटर बॉडीज पर जो ओशियंस होते हैं वहां पर ये जनरेट होते हैं, तो जो उससे उठने वाली गर्म हवा होती हैं ऊपर उठती हैं, फिर ठंडी हवा नीचे उनकी जगह प्लेस ले लेती हैं, तो और इस तरह से धीरे धीरे सर्कुलेशन तैयार होता है, फिर वो दूसरे स्टॉर्म के साथ मिल जाते हैं, तो धीरे धीरे पे वो पास होते हैं, जैसे हमारे सरफेस पर आती हैं हमारे जो उसके कोस्टल एरियाज होते हैं ये, ठीक है, तो वो बहुत ही भयानक रूप ले लेते हैं, विशालकाय रूप ले लेते हैं, और उससे बहुत सारा नुकसान होता है। इसके जो सेंटर होता है साइक्लोन का, उससे उसका आई बोलते हैं, जिसका जब रेंज लगभग 10 से 15 किलोमीटर तक होता है। आगे हमारा डिस्ट्रक्शन, इससे क्या क्या हमारे नुकसान है, क्या क्या विनाश होती है, उसके बारे में आप वैसे जनरली जानते हैं कि जो साइक्लोन आता है तो काफ़ी एरिया में जो मतलब बिल्डिंग्स होती हैं वो टूट जाती हैं, पेड़ पौधे होते हैं वो टूट जाते हैं,
लाइट के जो टावर होते हैं वो टूट जाते हैं, खंभे होते हैं बिजली के वो टूट जाते हैं, और भी बहुत सारे नुकसान होते हैं। ठीक है, अब बचाने के भी कई उपाय हैं, ऐसे अपने आप को उनको बचाना चाहिए।